Very good morning, students. I hope my audible, sir. Am I audible? Yes, sir. Okay. So, should we start the lab? Where are the students? Rishi, where are the other students? Okay, fine. Fine, not an issue. We are going to start with A-stable and mono-stable multivibrators using 555 timer circuit. So for the same thing, let us start with the virtual lab. So for this particular thing, I'm sharing one file. I'm sharing a link on the chat box. Kindly have a look on it and start doing the things. In parallel, we are also doing the same thing over here. Now, when we start with 555 timer as a monostable multivibrator as well as a stable multivibrator, we have already studied in our lectures that how a 555 timer operates. To produce a stable state, very stable 555 oscillator is used for generating high accurate free running waveforms whose output frequency can be adjusted by the mean of externally connected RC circuit. In our yesterday's lecture, we have also studied what is RA, RB, and C, and what is its importance. So let us understand in brief the importance of the same. The 555 monostable circuit is stopped after a preset time waiting for the next trigger pulse to start over again. In order to get this 555 timer to operate as an A-stable multivibrator, we need to re-trigger it again and again after every timing cycle. That we should understand using pin number 2. The threshold input, that is pin number 6, is used along with pin number 2, therefore allowing the device to act as an A-stable oscillator. The same link I have shared with you all in the chat box also, so you can also refer to the circuit. Now, as you can see, we are getting a stable output in form of a square wave, that is based on charging and discharging time of the capacitor C1. We have studied in our yesterday's lecture about this particular stuff, that what is TC and what is TD, that is the charging time and the discharging time of the capacitor. So we are going to implement this particular circuit in the simulation. Now, I request all of you to kindly go read the procedure and then proceed for the simulation part. Once you have done the simulation part, then you are all requested to share your screen so that we can proceed further. I'm waiting for your reply from now onwards. That is, that once you are able to simulate it, please share your screen. Okay, sir.
Dheeraj, are you there? Yes, sir. Dheeraj, can you see can you see my screen? Yes, sir. Dheeraj, the op-amp that you have used does not have pin number 4 and pin number 7. So please upload it properly with proper plus and minus VCC in the circuits. सर वो जो मैंने वो उसमें किया था ना वो सिम्युलेटर में हाँ, वो सेम सर्किट ड्रॉ किया इधर. हाँ मैं वही कह रहा हूँ बेटा, ओपैम जब भी ड्रॉ करोगे आप प्लीज पिन नंबर 4 और पिन नंबर 7 मेंशन करो सर्किट, ठीक है? ओके ओके, क्योंकि कंपैरेटर के सर्किट में वो उसकी बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंस है. ओके सर. ओके बेटा. पार्थिल, हेलो पार्थिल शाह 44. यस सर. पार्थिल, वेयर आर द एक्सपेरिमेंट्स? सर कर रहा था अपलोड, जोई लोग जूते जाता है फरी कर, मैं कर रहा था. तो वही है स्क्रीन ऊपर जो उतारे फोल्डर ओपन छे, जोई लोग छू सर, जोई ने मने कहो. हाँ राहुल 38. यस सर. बेटा कितने एक्सपेरिमेंट्स हैं ये? सर आई 6 से मे भी सर. बेटा ये आप ही का फोल्डर ओपन है? हाँ सर. सर एक तो सर आपने जो लिस्ट भेजी थी ना, जो लिस्ट ऑफ एक्सपेरिमेंट, हाँ सर, उसमें एक मतलब मैंने एक ही मतलब जो लिखा है ना उसमें दो एक्सपेरिमेंट आए हैं सर. हाँ, यानी कि आप ये बोलना चाहते हो कि सर एक ही पीडीएफ फाइल के अंदर दो एक्सपेरिमेंट्स हैं. हाँ मतलब इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग में वो वाला था ना सर. हाँ वो एक ही में आया है सर, मैंने लिखा है. ओके जस्ट वेट, मैं देख लेता हूँ. देखो ये आपने वोल्टेज फॉलोअर लिखा है, स्ल्यू रेट वाला एक्सपेरिमेंट. यस सर. देखो बेटा इसमें आपने पिन नंबर 4 पिन नंबर 7 नहीं बनाया है, इसमें आपका आरएफ भी नहीं है. और स्ल्यू रेट का ग्राफ कहाँ पर है बेटा? सर ग्राफ ये इन्वर्टिंग नॉन इन्वर्टिंग आपने कंबाइन किया था राहुल? यस सर. देखो इसमें आपने इनपुट दोनों में दिया है कि एक को ग्राउंड किया है? सॉरी सर. इनपुट आपने कौन से पिन पे दिया है? फिगर नंबर 1 दिख रहा है आपको स्क्रीन पे? आपके पास तो हार्ड कॉपी भी होगी ना? यस सर. हाँ तो आपने इनपुट कौन से पिन पे दिया है? एंड वेयर इज योर आर वन एंड आर एफ इन द सर्किट? विदाउट उसके तो इन्वर्टिंग सर्किट पॉसिबल ही नहीं है ना. जैसे ये आपने सर्किट बराबर बनाया, देखो yes, ये sir. आपने जो सर्किट बनाया ना ये एकदम सही था इन्वर्टिंग का, तो नॉन इन्वर्टिंग का सर्किट ऐसा क्यों हुआ बेटा? चेक करो. यस सर, आई विल चेक सर. हाँ और बेटा इसमें भी आपने ग्राफ नहीं ड्रॉ किया है. ओके सर. चलो ये आपके टोटल 3 एक्सपेरिमेंट हुए अभी तक, ठीक है ना? अब ये वाला कौन सा एक्सपेरिमेंट आपने किया? इंटीग्रेटर का किया है. हाँ बेटा ग्राफ पेपर ऐसे थोड़ा ना बनाते हैं, ग्राफ पेपर पे बनाते हैं ना ग्राफ तो. ओके ये कौन सा ग्राफ है? ये कौन सा ग्राफ है? So I think we have to show the, sorry sir. ये कौन सा ग्राफ है बेटा? ये ग्राफ तो इसका है ही नहीं. Sorry sir. ये ग्राफ इसका नहीं है.
ये ग्राफ आपने किसी और का बना दिया है यहाँ पे, और आपने इंडिकेटर एक ही किया है, डिफरेंशिएटर इसमें किया ही नहीं है। सर डिफरेंशिएशन आर डन सर, ये देखो ये देखो ये आपका डिफरेंशिएटर है, ठीक है। हाँ आपका डिफरेंशिएटर ठीक है, पर ग्राफ आपको ग्राफ पेपर बनाना होगा। ओके सर। अब देखो राहुल, आपने ना इंटीग्रेटर नंबर वन, नंबर टू डिफरेंशिएटर, नंबर थ्री इन्वर्टिंग, नंबर फोर नॉन इन्वर्टिंग एंड नंबर फाइव स्ल्यू रेट किया है। आपका अभी कंपैरेटर सर्किट बाकी है, आपका वी टू आई कन्वर्टर बाकी है, आपका आई टू वी कन्वर्टर बाकी है। ये अब आप देखिए, क्योंकि बाकी सबका हो चुका, आपका बाकी है, आप कंप्लीट कर लीजिएगा। ओके सर, आई विल चेक इट एंड कंप्लीट सर। यस प्लीज डू द नीडफुल एज सून एज पॉसिबल। ओके बेटा। ओके सर। मुआज। यस सर। गुड मॉर्निंग। यस सर, गुड मॉर्निंग सर। मुआज, वोल्टेज कंपैरेटर में ज़ीनर डायोड क्यों यूज करते हैं? सर वो वाज आपने इंटीग्रेटर सर्किट में स्क्रीनशॉट्स नहीं डाले ग्राफ के, और ग्राफ भी नहीं ड्रॉ किया है, सिर्फ वेवफॉर्म्स ड्रॉ कर दी नॉर्मल पेपर। सर सर बाकी है वो कंप्लीट करना। कब करोगे यार, आपको हर समय बोलना पड़ता है दिस इज नॉट रॉन्ग, दिस इज नॉट राइट। सर वो तीन तीन के अंदर सिर्फ डालने बाकी है स्क्रीनशॉट, वो है मेरे पास, वो डालने के भूल गया था मैं सर। राहुल आपका ऑफसेट नलिफिकेशन वाला एक्सपेरिमेंट बाकी है। सॉरी सर, ऑफसेट नलिफिकेशन। ओके सर। पोर्टल में आपका क्या क्या बाकी है? ऑफसेट नलिफिकेशन बाकी है, कंपैरेटर वोल्टेज फॉलोअर सर्किट बाकी है, एंड वी टू आई आई टू वी कन्वर्टर बाकी है। ओके सर। पार्थिल। यस सर। बेटा क्लास में लेक्चर्स में केम नहीं आवतो तू? सर ये नेटवर्क में बहुत प्रॉब्लम થાય છે, અમુક વાર આઈ જાય જાય બહુ કરે છે, એટલે પછી નહીં થતો જોઈન, બહુ અવાજ વેરિફિકેશન બહુ આવે છે મારે નેટ ને લઈને હમણાં નું, એટલે પણ ટ્રાય કરો કેમ કે તમારો અટેન્ડન્સ બહુ ઓછી થાય છે। मैं सर अबे सी बीएसएनएल में थी वड़ा फोन कराई दी इतने अबे सर आज थी जॉइन थी अजी आज चालू थयो छे जी हमने એટલે। ओके अन सर मैं पहला अपलोड कर दी था, मैं भूल में थी डिलीट થઈ ગયા था માર થી। ओके चार થયા છે, બીજા બાકી છે સર અપલોડ કરવાને, સ્કેનિંગ કરવાને બાકી છે જી, ચાર કર્યા છે જી। ओके डिफरेंशिएटर नी स्पेलिंग अज खोटी छे, बेसिक्स नी स्पेलिंग खोटी छे, तू करो छो यार।
જેવી રીતે ચલાવ ગ્રાફ પેપર ક્યાં છે સર્કિટ ક્યાં છે સ્ક્રીનશોટ્સ ક્યાં છે પાર્થિલ હા ઇટ ઇઝ નોટ ડન યાર નાઈધર યુ હેવ પુટ ધ સિમ્યુલેશન્સ નોર યુ હેવ ડન ધ ગ્રાફ રીડિંગ્સ નાઈધર ધેર ઇઝ અ ગ્રાફ વેવ ફોર્મ નોર ધેર ઇઝ અ સર્કિટ સિમ્યુલેટર વોટ હેવ યુ ડન This is not acceptable. Parikarin sir, mukhi dau chu. What is voltage follower? Kaya experiment nathi karya the. Parthil, what is integration amplifier? એ પણ આધુ અધૂરો કહો છે પાર્થિલ યસ સર ઇન્ટિગ્રેશન એમ્પ્લીફાયર એટલે શું કન્ક્લુઝન ની સ્પેલિંગ ચેક કર યાર આટલી નાનાની મિસ્ટેક મારે તને કહેવાની યાર થર્ડ યરમાં આવવાનું છે હવે તું સોરી સોરી ના કરશો યાર પ્લીઝ યુ નીડ ટુ પરફોર્મ ધ એક્સપેરિમેન્ટ પ્રોપરલી બધા ફરી કરીને મૂકી દઉં છું સર એક બે દિવસમાં હું તારા બે દિવસ જોઉં છું આ વખતે હા તું આ સેમેસ્ટરમાં બહુ ડિલે મોડમાં ચાલે છે એઝ કમ્પેર ટુ યોર થર્ડ સેમેસ્ટર દેટ ઇઝ નોટ અ ડન ડીલ તને ખબર છે ને મેં તને ટાર્ગેટ્સ આપેલા છે हिमांशु बेटा कहाँ तक पहुंचे मल्टी वाइब्रेटर में हेलो सर व्हाट मल्टी वाइब्रेटर में कहाँ तक पहुंचे सिमुलेशन सर आई एम ऑन इट कर रहा हूँ ओके As per the instructions given on or before 22nd, you need to submit the PowerPoint presentation of the topic assigned to you on MS Teams. You need to show me the simulation before that day, as well as a brief report about the project that has been assigned to you needs to get submitted in the drive. That is your target that you need to complete. जिन लोगों को मैंने एक्टिव और पैसिव फिल्टर्स दिया है 22nd से पहले वो टॉपिक कवर हो जाएगा सो डू नॉट वरी यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट इज टू बी डन ओवर देयर
In our yesterday's lecture of a stable multivibrator, we have also understood what is T off and what is T on. That is totally dependent upon the charging and the discharging of the capacitor, which is connected before pin number 2 and with respect to or between pin number 2 and pin number 6, we decide our output, which is coming from pin number 3. So this total T, T on and T off time would be directly affecting our output of the circuit. That is what is being represented over here too. Dear students, after seeing these values, you can observe that if we are increasing the value of C, there is not much change in the circuit because it was always recommended that the capacitor C value should be between 0.01 to 1 microfarad only. So that would be an easier circuit to understand and simulate. You can vary the value of R to understand the circuit in detail and in depth. Rahul, आपका project का title क्या था बेटा, याद है आपको? सर आपका प्रोजेक्ट का टाइटल क्या है, याद है आपको? नो सर। ओके,
मुआज यस सर बेटा जो लिस्ट अपलोड की थी ना उसमें शायद से आपका लैब टास्क नहीं आया है तो sir, आप 12 लिखा हुआ था उसमें हाँ वही तो आप क्या करना वीआई कन्वर्टर विद ग्राउंडेड लोड यूजिंग ओपैम्प कर लेना ओके सर ठीक है ओके सर बाकी सबका तो यहाँ पर लिखा हुआ है 38 आपने अभी जो फाइल सबमिट की है उसको आप रीफ्रेम करके सबमिट कर दो उसके बाद मैं आपको टास्क yes, देता हूँ आपने अभी जो फाइल सबमिट की है ना बेटा हाँ सर वो करेक्ट कर लीजिए उसके बाद मैं आपको टास्क दूंगा और बेसिकली आपको लिखना हो तो अभी आप नोट कर लो मैं भी नोट कर रहा हूँ यहाँ पर आपको 555 टाइमर एज अ मोनोस्टेबल मल्टी वाइब्रेटर इम्प्लीमेंट करना है हाँ हेलो सर हाँ बोलो सर मेरा वाला टॉपिक रिपीट कर दो ना तो मैं मतलब नोट डाउन कर लूं पी टू आई कन्वर्टर यूजिंग ग्राउंडेड लोड फॉर ओपैम एंड सर माइन कौन 38 की 36 सर 38 है हाँ राहुल बेटा लिखो यस सर 555 टाइमर ट्रिपल जो एक्सपेरिमेंट अभी यहाँ पर स्क्रीन पे है वही वाला एक्सपेरिमेंट आपको सिमुलेट करना है पर आपको खुद का सर्किट ड्रॉ करना होगा सिमुलेटर में ओके सर दिख रहा है स्क्रीन पे 555 टाइमर एज अ मोनोस्टेबल मल्टी वाइब्रेटर यस सर हाँ ये इम्प्लीमेंट करना होगा किसी भी सिमुलेशन सॉफ्टवेयर में इसको इम्प्लीमेंट करो और इसका वेरिएशन इन द आउटपुट जितना भी है जो थ्योरी में ग्राफ्स दिख रहे हैं यहाँ पर वो सारे आपको कंप्लीट करने हैं ओके सर Dear students, do you have any contact with Vanshita or Antra or Darshan Rathod? Okay, who is their counselor? Nirav, sir. Okay.
ऋषि क्या स्टेटस है बेटा, कोई इंप्लीमेंट हुआ? सर ट्राई करो पर वो जो 100 हर्ज का है ना वो नहीं हो रहा है मुझसे, मतलब ट्राई कर रहा हूँ नहीं आ पा रहा है। कौन सा एक्सपेरिमेंट, ए स्टेबल की मोनो स्टेबल? ए स्टेबल कर रहा हूँ मैं। हाँ तो ए स्टेबल में क्या हुआ? सर ए स्टेबल में पहले तो प्रोसीजर के हिसाब से तो पहले तो हमें खाली वैल्यू चेंज करके देखना था, उसके बाद जो थर्ड लाइन है ना फाइंड वैल्यू ऑफ आर ए एंड आर बी एंड सी वो कर रहा हूँ मैं। एक काम करो, ये 20-20 कर देते हैं, आर ए और आर बी को 20-20 कर देते हैं। और सर मैं देखा है क्या हुआ, 100 हर्ट्ज नहीं आ रहा, मतलब चलेगा वो, इतना एग्जैक्ट लाने की जरूरत नहीं है। आपने ये फ्रीक्वेंसी और कैपेसिटर जो वेरी किया ना, ये देखो ये जैसे मैंने वेरी किया ना तो उसमें जो इसका विड्थ है, ये देखो ये ओवरऑल जो विड्थ है आउटपुट का स्क्वायर वेवफॉर्म का, ये चेंज हो गया। हाँ राइट, तो दैट इज ऑफ इम्पोर्टेंट, वो वी शुड अंडरस्टैंड कि भाई ऐसा कैसे हो रहा है, दैट्स इट। ओके हाँ देन इट्स फाइन। देखो ये वेरिएशन आया ना यहाँ पर, yes, ये वाला 500 वाला, ठीक है ना, सो इट्स ओके। यस सर, नॉट अ प्रॉब्लम, फाइन। तो सर मोनोस्टेबल चालू कर दो ना। हाँ मोनोस्टेबल चालू कर। हिमांशु बेटा हुआ? सर आपने जो एक्सप्लेन किया दैट आई अंडरस्टूड, सो आई एम करंटली एट मोनोस्टेबल नाउ। ओके बेटा, सर जी एक क्वेश्चन था। यस, वो ब्रीफ रिपोर्ट जो बनाना है वो अपने लैब फाइल जैसे बनाते हैं उसी फॉर्मेट में बनाना है? हाँ। ओके सर। तो सर पीपीटी में खाली टॉपिक के रिलेटेड ही खाली समझाना है ना? हाँ बस एक्स्ट्रा। ओके सर। हाँ
सर डन मोनो स्टेबल ओके यू कैन शेयर योर स्क्रीन Sir, it is visible. Yes, it is visible. Sir, I keep RA is 20 kilo ohms and capacitor is 1.5. Okay. Then the graph is this okay. one. Okay. Yes. फाइन गुड ऋषि ओके हिमांशु हो गया क्या बेटा नो सर वो मोनोस्टेबल ही कर रहा हूँ जस्ट थोड़ा हो जाओ ओके यस यू कैन स्टॉप शेयरिंग ऋषि ओके सो डियर स्टूडेंट्स टुडे वी हैव कंप्लीटेड टू एक्सपेरिमेंट्स वन वाज रिगार्डिंग 555 टाइमर एज अ मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर एंड 555 टाइमर एज अ एस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर आई रिक्वेस्ट Sorry for the interruption. I request all the students to kindly note that we have already completed few experiments, approximately 7, and these were the rest 2 experiments. So all of you are hereby requested to kindly complete your files in time and then do the needful. Okay? Okay, sir. Okay, sir. Sir? Yes? Sir, आपने जो I to V and V to I converters कराए थे ना? हाँ. उसमें जो आपने आई टू वी के लिए जो आपने लिंक भेजा था वो वी टू आई के लिए ही है मींस वी टू आई के लिए ही दोनों लिंक है हां सर इट्स द सेम लिंक ओके मैं एक मिनट देखता हूं सर एंड वन मोर थिंग सर वो एलओई में इनवर्टिंग एंड नॉन इनवर्टिंग एक ही एक्सपेरिमेंट है दे आर नॉट स्प्लिट एक्सपेरिमेंट्स हां चलेगा कोई बात नहीं आप उसको अलग-अलग लिख सकते हो और एक में लिखना तो एक में लिख दो एक में लिखा है सर इसीलिए चलेगा कोई दिक्कत नहीं है एक मिनट हाँ करंट टू वोल्टेज कन्वर्टर का इसलिए नहीं है लिंक क्योंकि हम लोग करंट कैसे प्रोवाइड कर सकते हैं सर्किट में हम लोगों ने बेसिकली अभी तक सिर्फ वोल्टेज ही प्रोवाइड किया है आप लोग यू कैन रेफर यू नो इलेक्ट्रॉनिक्स क्वेश्चन एंड आंसर्स EFY फॉर circuitlab.com एंड यू कैन अंडरस्टैंड दैट व्हाई वी टू आई कन्वर्टर कैन बी कंसिडर्ड एज आई टू वी कन्वर्टर्स इंस्टेड ऑफ पुटिंग वोल्ट मीटर ओवर देयर इफ वी पुट अ करंट मीटर ओवर देयर एज अ मीटर ओवर देयर then we can go for it even in iit roorkee experiments you can see that we have only done voltage to v to i converters there is nothing like i to v converters over there also so technically you are correct that sir hum logon ne i to v converters nahi kiya hai humne v to i converters kiya hai par v to i converters mein humne do cheeze ki thi with floating load and with grounded load so you can refer that thing fine so that is not compulsory yes sir okay that's not an issue So that's all for today's lab, guys. Thank you. Have a nice day. You may leave the meeting. I have taken your attendance. Thank you, sir. Okay, beta. Have a nice day. Sir ji. हाँ यस सर एक सवाल था थोड़ा आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट
जैसे अभी जस्ट वेट अ मिनट हाँ सर